कुमार और विक्रम? सर इट्स कुंवर विक्रम, कुंवर कुंवर विक्रम। यस सर। कुमार साहब? नो सर, माय नेम इज सर कुंवर विक्रम सिंह सर। सो यू कैन यू टेल मी, सो सम टाइम्स बैक और सम इयर्स बैक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आस्क नॉट टू पुट सच नेम कुंवर साहब विक्रम, व्हाई? Sir, if this is to be placed in like in terms of title or something to bestow your honor or respect, sir. But in my case, sir, it's just a name, sir, and it should be recalled as that only, sir. Poori, sir, just a name. It's not, sir, like feudal title or something, sir. Okay, just I want. So, do you think that is still feudal system exists in India? Yes, sir. Sometimes it exists, sir. But almost, sir, we are overcoming this issue. Mentality are changing, sir. Okay. So, any reforms or law you can relate it to this? Sir, first of all, sir, Article 17 in Constitution itself, which envisages that untouchability should not be prevalent in the society, sir. It can be related to this, sir, and the abolition of title under Article 18 of the Indian Constitution. So, in my opinion, sir, that these two articles, sir. So you are from Jaunpur? Yes sir, Jaunpur district. Can you tell me something historical aspect of Jaunpur? Sir, Jaunpur city was founded by Firoz Shah Tughlaq, sir, in memory of his cousin Muhammad bin Tughlaq, whose name is sir Jauna Khan also, sir. So from that Jaunpur is come from Jauna Khan. So why the attention of the Yogi government has not gone to this and they have not changed their name? So maybe they are planning to change in future, but right now I don't know, sir. Is it a right way? Is it the right thing in your opinion? The name should be changed? Sir, if sir, actually the name the government is changing, sir, it belongs to some historical aspect also, sir. The names which are originally changed by Mughals also, which belongs to natives of the Indians. So that name is changing if just to reflect the emotions of the people, so that's fine. But just changing the name will not change the situation. Do you find better Akhilesh Yadav or Yogi? Akhilesh Yadav government tenure or Yogi government? Sir, both are good in my opinion. There are some lacks, some lacking in both of them, and something good about both of them, sir. So what is lacking in Yogi government? Sir, in Yogi government, sir, I think, sir, like few section of the societies are not getting their voice to be heard as they are demanding. So actually this is not the case, but we need to listen them so that their issue can be heard, sir. What negative version is, sir? In Akhilesh Yadav, sir, casteism are more prevalent in the society, sir, at that time. And what the plus point was in Akhilesh Yadav? Sir, the plus point was that, sir, communal harmony was more during Akhilesh tenure, sir. Development, sir, both have done development for the state, sir. It's not like that only one has done. Both are working, and sir, both have done good for the state, sir, in my opinion. Yes, sir. सर इसके सर कई सारे कारण हैं सर मुझे इसको ज्वाइन करने के। सर वन ऑफ देम इज सर फाइनेंशियल सिक्योरिटी, सर दिस इज़ अ गवर्नमेंट जॉब सर एंड आई एम गेटिंग फाइनेंशियल सिक्योरिटी एंड जॉब सिक्योरिटी ओवर हियर एंड सर मोर ओवर इट्स ऑल्सो अ प्लेस टू वर्क फॉर द सोसाइटी सो माई बोथ मोरल एंड फाइनेंशियल। आप मुझे बताइए सर, केमिकल इंजीनियर इस फील्ड में आना एक गलत परंपरा नहीं सेट कर रहा है? सर आई डोंट थिंक दिस इज गोइंग टू सेट रॉन्ग प्रेसिडेंट। सर आई एम नॉट लीविंग द फील्ड सर, आई विल अप्लाई दोज नॉलेज ओवर हियर ऑल्सो एंड अप्लाई करके बताइए किस फील्ड में आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते सर। लाइक सर दिस ऑर्गेनाइजेशन इज प्रोवाइडिंग सोशल सिक्योरिटी टू द पुअर पीपल एंड सर इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग वी हैव लर्न अबाउट द इंडस्ट्रियल
sectors and production sector is also there. So I better can understand the what the labor of industrial sector workers and production sector need. So sir, I can understand their problem and help them in. Yes sir, that is better choice, but sir, I have prepared for this job and sir, I think आपके पास चार फीमेल स्टाफ है. यस सर. आपने दो को छुट्टी दे दी. यस सर. और तीसरा स्टाफ भी छुट्टी मांग रहा है. यस सर. आप कह रहे हो कि मैं छुट्टी नहीं दे सकता. जी सर. क्या गलती करती है कि अगर आपने छुट्टी नहीं दी तो मैं आपका सेक्सुअल हरासमेंट का केस करूँ. यस सर. क्या करती है छुट्टी दो. यस सर. सेक्सुअल हरासमेंट का केस. सर पहले तो सर मैं इस मतलब इस धमकी के बेसिस पे तो सर मैं छुट्टी नहीं देने वाला हूँ. और सर आई हैव फुल फेथ इन सर आई हैव फुल फेथ इन माय लीगल सिस्टम एंड कॉन्स्टिट्यूशन सर. तो आई नो सर इफ आई एम नॉट रॉन्ग आई विल एबल टू डिफेंड माई सेल्फ ओवर देयर. तो सर बट सर विदाउट प्रूफ और समथिंग सर आई विल फाइट द केस सर. मैं मतलब कि झूठे तो सर मैं इस बेसिस पे तो सर उनको छुट्टी नहीं दूंगा. और क्योंकि मुझे पता है मैं अगर सही हूँ तो मुझे न्याय मिलेगा सर. भारत में न्याय प्रक्रिया अभी फास्ट है कि आपको न्याय मिल जाएगा. सर है सर फास्ट. अभी मेरा तो ऐसा मानना है सर. कुछ केसेस में डिले होता है बट सर ऐसा नहीं है कि न्याय प्रक्रिया बिल्कुल नहीं है. न्यूज़पेपर तो कहते हैं किसी भी केस का डिसीजन 20 साल है सर. न्यूज़पेपर में सर ज़्यादातर केसेज में सर एक दो केसेज ही हाईलाइट होते हैं जो ऐसे एक्सट्रीम केसेज होते हैं सर. बहुत से केसेज में सर न्याय होता भी है 90% केसेज में. तो किसने कहा था कि जब स्कूल के बच्चे 7 बजे स्कूल जा सकते हैं तो 9 बजे से काम क्यों नहीं कर सकते. ये हाल ही में किसी का एक स्टेटमेंट था. यस सर. सर ये सर आई एम नॉट एबल टू रिकॉल द नेम बट आई हैव हर्ड दिस न्यूज. यस सर सुना है. जब आपको न्याय प्रक्रिया पे इतना विश्वास है और आपको न्याय प्रक्रिया के बारे में नहीं पता है. सर सुप्रीम कोर्ट के सर जो न्यू चीफ जस्टिस अपॉइंट होने वाले हैं सर उन्होंने बोला था. That's sir said I'm not able to recall his name. Sorry sir, I will read on this. Yes sir, no, recall नहीं कर पा रहा हूँ सर. चलिए अगर कोई आपसे आप किसी से कहते हैं जौनपुर आइए. Yes sir. तो आपके जौनपुर क्यों है? सर जौनपुर सर घूमने के लिए यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी जगहें हैं सर. और सर लाल किला है सर जौनपुर का. अटाला मस्जिद है सर. और एक यहाँ पे शाही ब्रिज है सर. और शीतला धाम चौकिया मंदिर भी है सर. और एक मैहर देवी मंदिर भी है सर. और सर यहाँ पे जौनपुर में सर हिंदू मुस्लिम यूनिटी का एक बहुत ही बढ़िया एग्जांपल देखा जा सकता है. लोग आपस में मिलकर रहते हैं और दोनों जौनपुर आपके साथ जाता है. यस सर. कौन से उसे कौन से मुख्य शहर होगा जहाँ से उसे दिल्ली से अगर जाता है सर. दिल्ली से. यस सर. सर अगर यहाँ तो सर ये मतलब दिल्ली से अगर जाएगा तो सर गाजियाबाद होते हुए लखनऊ और इलाहाबाद फिर जौनपुर सर पड़ेगा. जुडिशियल सिस्टम की आप बात कर रहे हैं कि जुडिशियल सिस्टम में देखा जाता है तो जो रिपोर्ट्स हैं उसमें विचाराधीन कैदियों की संख्या दुनिया में सबसे ज़्यादा कम है. यस सर. सुप्रीम कोर्ट भी बोलता है कि हमारे केस ट्रायल भी नहीं शुरू हुआ और जीरो भी. यस सर. और आप कह रहे हैं कि हमारे यहाँ बहुत फास्ट प्रक्रिया. नहीं सर बहुत फास्ट प्रक्रिया नहीं है सर. क्योंकि सर हमारी पॉपुलेशन ज़्यादा है और हमारे सर जुडिशियल सिस्टम में कुछ कमियाँ हैं सर. और वो सर कमियाँ ही हैं सर. पेंडिंग केसेस बहुत ज़्यादा हैं. नंबर ऑफ जजेस कम है सर. और हम जो ओल्ड टेक्नोलॉजीज यूज़ करते हैं केसेस को सॉल्व करने के लिए अगर इसमें थोड़ा सा एडवांसमेंट लाएँ और थोड़ा सा ऑनलाइन सिस्टम करें जो कि अभी हम कर रहे हैं सर तो ये चीज़ें सही हो सकती है. और सही हो भी रही हैं. सुधार हो रहे हैं. बट सर अगर हम किस चीज़ में थोड़ा बहुत लैग कर रहे हैं तो सर इसका मतलब ये नहीं कि हम जुडिशियरी को माने ही नहीं. नंबर जज की संख्या कम. यस सर. सर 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 आई डोंट नो द नंबर सर. मैं देखूंगा इसको. आप बोल रहे थे अखिलेश यादव में कास्टिंग बहुत ज़्यादा कर रहा था. सर ये ऐसा सोसाइटी में परसेप्शन था. सेम थिंग अबाउट योगी गवर्नमेंट दैट इट इज परसेप्शन दैट रिलीजियस हारमोनी इज नॉट देयर. बट सर इट्स नॉट द केस आई सेड सर.
ऐसा परसेप्शन है। यस सर, यस सर, नहीं सर, मैं उनके लेख में ये बताया कि ऐसा लोगों के बीच में परसेप्शन है सर। परसेप्शन है, आपका विचार नहीं? नहीं सर, मेरा विचार नहीं है सर। मेरा विचार तो ये सर कि इंडिया में कास्टिज्म और रिलीजियस डिसहारमोनी है नहीं सर। वो एक दो केसेस में है, 90% केसेस में ऐसा नहीं है, और वो लोगों के पर्सनल ओपिनियन की वजह से ही होते हैं सर। सर ये टाइटल नहीं सर, जैसा मैंने बताया सर, ये बस एक नाम है सर जो मेरे माता पिता ने मुझे दिया है, और वो बस ये सर चेंज कर सकते थे जब ही, शायद मुझे इतनी नॉलेज नहीं रही होगी 10th तक में। अभी बिल्कुल सर, अगर ऐसा कुछ होगा, अगर मुझे लगेगा कि इससे किसी को हार्म हो रहा है, कोई हर्ट हो रहा है, तो मैं ज़रूर चेंज कर लूँगा सर। सर शायद एफिडेविट देना पड़ता है कोर्ट में, अभी तो 10th में मेरा वही है सर्टिफिकेट, कोर्ट में देना होता है सर। शायद ये सिविल कोर्ट में देना होता है अपने यहाँ के साथ सर। यस सर, यस सर, बट सर नो वन इज गेटिंग हार्म सर टिल नाउ। इफ समवन थिंक्स आई देन आई शुड थिंक अबाउट दिस सर, बट सर इट्स जस्ट अ नेम सर, देयर इज नथिंग फ्यूडल इन दिस। आबादी थी सर वहाँ, मतलब वो शहर को बसाया होगा और वहाँ पे एक लीगल सिस्टम दिया होगा, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए सिस्टम दिया होगा। यस सर, बट वो जौनपुर नाम से नहीं था ना सर, इन्होंने जो नाम दिया जौनपुर, यस सर, दैट्स व्हाट आई सेड। यस सर, कंट्रीब्यूशन ये था सर, उनको जौनपुर नाम दिया था और अलग से उसको बाद में सर ये सरकी डायनेस्टी भी बन गया था जौनपुर में। सर उन्होंने अपना उस प्रॉपर एक एरिया में सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन स्थापित किया था, वो पहले एक बड़ा छोटा एरिया होगा जो एक बड़े साम्राज्य के अंदर में आता होगा, बाद में इन्होंने उस एरिया के लिए अलग से सिस्टम बनाया होगा एडमिनिस्ट्रेशन का। इसलिए नहीं सर, ऐसा डिसाइड नहीं कर सकते। आप मैकेनिकल इंजीनियर हैं? यस सर। सॉरी सर, फादर ऑफ मैकेनिकल इंजीनियर? आई डोंट नो सर, सॉरी। सफर में मान लीजिए दो कार, एक डीजल इंजन की और एक पेट्रोल इंजन। यस सर। तो कार्बोरेटर को किस में यूज करेंगे? सर कार्बोरेटर सर पेट्रोल इंजन में यूज करेंगे। यस सर। सीटर और ऑक्टेन नंबर जो होता है इनमें क्या डिफरेंस? सर ये नॉकिंग एबिलिटी को दर्शाते हैं सर इंजन के साथ। कौन से इंजन में कौन सा? सॉरी सर, आई डोंट रिमेंबर द नेम। यस सर, सीटेन एंड ऑक्टेन। यस सर, सीटेन सर एंटी नॉकिंग होता है सर, वो एंटी नॉकिंग के लिए क्या हम मिक्स एथेनॉल यूज कर सकते हैं सर पेट्रोल में। यस सर, एथेनॉल तो मिक्स करते हैं सर, और कुछ भी डालते हैं सर। यस सर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक प्रोजेक्ट बनाया है जिसमें एथेनॉल से जो हमारा पेट्रोल एथिकल है उसको 10% तक ले जाए। यस सर, इसके क्या पॉजिटिव और नेगेटिव इफेक्ट? तीन पॉजिटिव एंड तीन नेगेटिव। सर पॉजिटिव तो यही होगा सर कि इन्वायरमेंटल हार्म कम हो जाएंगे सर, पोल्यूशन कम होगा, और सर जो हम इंपोर्ट के लिए रिलाई करते हैं पेट्रोल और डीजल पे, मतलब क्रूड ऑयल पे, वो कम हो जाएगा। अगर 10% मिक्सिंग कर देंगे तो 10% हमें कम इंपोर्ट करना पड़ेगा सर। और सॉरी सर, दो अभी तो पॉजिटिव याद आ रहे हैं, और निगेटिव में सर ये है कि मतलब इनको अभी जो मिक्सिंग करने की जो टेक्नोलॉजी है, और वो मतलब अभी हमारे पास इतनी ज़्यादा वो है नहीं, और बड़े लेवल पर इसको करने के लिए सर हमें फाइनेंस की भी ज़रूरत पड़ेगी थोड़ी। यस सर, सर क्योंकि इसके लिए सर बड़े लेवल पे हमें प्लांट बनाना पड़ेंगे सर, और जो अभी हमारी जो गाड़ियां आ रही हैं सर, वो गाड़ियां शायद अभी इसके लिए इतनी कंपेटिबल नहीं है मिक्स्ड वाले। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अनुसार कुछ परसेंट मिक्स होता है। यस सर, कुछ परसेंट मिक्स होता है सर। कुछ परसेंट मिक्स होता है तो फिर गाड़ियां हमारी क्यों नहीं है? सर अभी जो हम मिक्स करते हैं 2-3% ही कर पाते हैं सर। ये गवर्नमेंट का एम्बिशियस टारगेट है कि 10% तक मिक्स करेंगे आगे, तो सर उस टाइम पे हो सकता है इंजन में कॉम्प्लिकेशंस अलग आएँ, तो उसके लिए अभी मतलब
उतना रिसर्च और वो करने के लिए सर मैं फाइनेंस की बात कर रहा हूँ। अगर ऐसा होता तो सर ये शायद अभी इजिली कर दिया होता 10%। सर एक कंट्राडिक्शन होता है। यस सर। उत्तर प्रदेश अभी सेकंड लार्जेस्ट भारत का वो है, पहले नंबर पर। यस सर, फर्स्ट मीट एक्सपोर्ट। अच्छा, यस सर। पहले मैस की गवर्नमेंट रिचार्ज चलाती है कंपनी। यस सर। कारखाने जबकि उत्तर प्रदेश में अक्सर मांस को लेकर के मांस के लिए प्रतिबंध हो गया सर। मांस को लेके जो प्रतिबंध है वो सर एक स्पेशल बोवाइन काउ जो होती है उसके रिगार्डिंग है सर। बाकी सर और ये जो लाइसेंस के विदाउट जो सर काटते हैं, मतलब ये जो बुचर खाने जो चलते हैं उसके रिगार्डिंग है सर। वो वही सर परसेप्शंस की बात है सर। गवर्नमेंट अलाउ करती है अगर प्रॉपर लाइसेंस और उसके जो प्रॉपर नॉर्म्स और जो सेफ्टी नॉर्म्स है जो फॉलो करने हैं कि या सर लाइसेंस का और जो इंडस्ट्री जो है इसमें काम करने वाले वो अगर रूल्स रेगुलेशन फॉलो नहीं करते, उनके पास प्रॉपर वेस्ट के लिए डिकम्पोजिशन के लिए नहीं है सिस्टम, जो ब्लड निकलते हैं सॉलिड वेस्ट निकलते हैं, जब वो उस पर ऐसे रोक लगाते हैं। नहीं सर रिलीजियस प्रॉब्लम नहीं है सर मेरे हिसाब से। तो C2H5OH। यस सर। थैंक यू सो मच सर। सो कैन आई रिमूव दिस? थैंक यू सर।